दुनिया के 10 सबसे शक्तिशाली लड़ाकू विमान, जिसमें से 2 भारत के पास है। नंबर 1 लॉकहीड मार्टिन का F-35 लाइटनिंग। ये दुनिया का सबसे ताकतवर 5वीं पीढ़ी का मल्टी रोल लड़ाकू विमान है जो अमेरिका का है। F-35 में सिंगल सीट, सिंगल इंजन, सभी मौसमों में उड़ान भरने वाला स्टील्थ मल्टी रोल फाइटर जेट है। नंबर 2 लॉकहीड मार्टिन F-22 रैप्टर, ये भी अमेरिका का ही है। F-22 रैप्टर को लॉकहीड मार्टिन और बोइंग ने संयुक्त रूप से विकसित किया है और इसके अंदर एक सिंगल सीटर, ट्विन इंजन, ऑल वेदर स्टील एयर सुपीरियर